नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही होगा कि हम तो ऐसे वीडियो ही बनाते रहते हैं, तो सही समझे आप लोग। तो गाइज फाइनली ये है हमारा जंगल, आपको ना दिखाते हैं आखिर हमारा जंगल कैसे है। तो गाइज ये देखिए। तो आइए हम लोग अपने फिर से ब्लॉग पे आ जाते हैं। तो फाइनली गाइज मैं अभी आया हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ अपना जंगल। और पता नहीं किसी ने यहाँ पे फूक वूक दिया था, पूरा जल गया है यार, देख लो ना, पूरा जल गया है। गाइज आप लोग ये बताइए, ये जो पौधा है ये किस चीज़ का है पेड़। अगर आपको पता है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर गाइज पता है, यहाँ पर होता है शाम को मैच। जी हाँ, जो जीता वही सिकंदर, यही होता है खेल का मैच। तो गाइज अभी तो फिलहाल सुबह के 10 बज चुके हैं और यहाँ पर सभी लोग लगभग जो है आ रहे हैं खेत, मतलब जा रहे हैं ना घास वास निकालने। तो सब लोग वही काम करने हैं और हम तो बस सुबह से आए हुए थे टहलने। एक बार फिर आपको दूर से दिखा देते पूरा। में प्यार हुआ है। गाइस जंगल बहुत काफ़ी दूर तक है। और गाइस आइए हम आपको दिखाते हैं यहाँ का जो है ना एक इलाका है, पोखरा। पोखरा मतलब जानते हैं सब लोग, मतलब कि होता है गांव में जो है पोखरा होता है ना। हमारे यहाँ गाइस करीब पता है 1 2 3 4 5 तालाब है वो पास पास में। और उसमें से जो सबसे बड़ा है ना, मतलब मंगराजा है, हम आपको दिखाते हैं। और वो भी यार काफ़ी बड़ा है और उसमें ना मछली पाला जाता है, ठीक है। और वो रहा, ये रहा, ये वाला जो तालाब है ना वही है, ठीक है। और दिखाएं गाइस, और इसी में हम लोग गए हुए थे, ठीक है। और क्या आप लोग कभी यहाँ आए हैं, हमें कमेंट करके बताइए। अगर आपको कभी ऐसा मौका मिले घूमने टहलने का, तो क्या आप लोग आएंगे, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है साथियों। और तो भीड़ है पूरा, देख रहे हैं इतना बड़ा मैदान है ना। मुझे लग रहा है कम से कम यार 30-40 बिया तक हो गई वाली ज़मीन ये जो दिखा रहे हैं। और बाकी इधर तो भाई साहब अपना गेहूँ है, ये देखिए पूरा लगा हुआ है। लगा क्या वो बोझा गया है यार मजाक कर रहा हूँ। बाहर ऊपर जो है ना सूर्य देवता जी हैं। हम लोग अब चल रहे हैं अपने घर। यार ये लोग ना, पता है गाइस, ये लोग ना पूरा खेत वगैरह भर दिए हैं। और ये देखिए कैसे बांधे हैं, देखो मेल ऐसे बांधा जाता है, टूट जाता है तो सुनते होंगे यहाँ का, मतलब दुकान जो है कौन सा है। तो आपको हम दिखाते हैं और आप लोग बताइएगा कि आप लोग क्या कभी यहाँ आए हैं या फिर आप लोग का आने का मन है। और अगर आने का इच्छा हो तो आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और गाइस तो गाइस हम लोग फाइनली आ जाते हैं वापस से अपने ब्लॉग की तरफ। गाइस यार गाँव घर में ब्लॉग मैन बहुत शर्म आती है यार, क्योंकि यहाँ कोई ना कोई यार हमेशा जंगल में टहलता रहता है। और जो भी देखा ओ हो मोबाइल में वीडियो बना रहा है बंदा, ठीक है। व्यूज़ आए या ना आए, पैसा आए या ना आए, लेकिन लोगों को यही लगता है वाह वीडियो बनाता है। अगर एक बार भी मोबाइल कोई वीडियो बनाने लगो तो लोग कहेंगे वाह अरे भाई वीडियो बना रहे हैं, मतलब पैसा कमा रहे हैं यूट्यूब से। लेकिन क्या बताएं, कुछ यार हमारा वीडियो वायरल होता ही नहीं है, कोई देखता ही नहीं है यार, पता नहीं क्या है। आप लोग भी यार वैसे हो, कम से कम यार वीडियो को देखते हो लाइक कर दिया करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दियो कि चलो एक हमारा भाई है, हम देखता है, खैर कोई बात नहीं। तो गाइस ये देखिए बकुला, कितना प्यारा नज़ारा है ना गाइस। और वो हमारे बड़े पिताजी आ रहे हैं, देखिए गाइस दिखा रहे हैं, ये जो है ना ये हैं बड़े पिताजी। और वाले भाभी करें गाइस, आप लोगों ने किस ये वाला दुकान कौन किसने देखा है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ गाइस ये देखिए ऊपर जो है लाइट लगी हुई है, तो हम आपको दिखाते हैं। तो गाइस ये हम लोग पहुंच चुके हैं। ये है हमारे यहाँ विधायक जी हैं, तो उन्होंने लाइट लगवाई है। गाइस ये रहा लाइट, घर जाने का रास्ता ये है चाचा का। तो कल है भैया,
ना अच्छा हमको कहा भी नहीं जा। अच्छा अच्छा हम काम होता है कौन जा बाबू में बैठता जा। घर में लगा घर घर घेरे ठीक है होगा तो क्या गधे गाड़ी पे चला ऐसी दोनों करके और ध्यान नहीं घर घर मैं घर में अंदर भी लेने तारे ही देखा वो देखा कब सब तो करी के दिखा दी कैमरा में तू हो ये तो सरदा सखी कहाँ के पापा पापा खाना अबे पैसे अंकल 800-900 लगे ना गाना अबे लगभग करे काज कितना जल्दी आवा घंटा बाबा आओ तो जने बाटा बाबू बिक्के पकड़ के दे दे देखा था ये अंदर क्या करती हैं आप कहाँ बाबू भाभी का अंदर बंद कर दिया हाँ सोचते थे कैसे अपने आप में पता नहीं खुल जाती है अरे तो बुलाए ना पावत यहाँ पागल हाँ बात आओ अंदर से शटर में खोल दिया एक आदमी ऐसे ताला बंद करना चला जाए तो होगा तो भाई अभी हमारे छत पे और यहाँ पे मोर जो है ना पूरा ये जो गेहूँ दिख रहा है अपना ये पूरा गेहूँ जो है देखो ये वाला गेहूँ पूरा गेहूँ जो है खा लेता था तो वही पापा बोले जाओ उसको भगा दो तो यार भगाने यार नहीं तो भैया शाम तक तो गेहूँ बस इतना बची समझ ला अगर एक बोरा हुआ ना और में से आधा बोरा ना बची कुल खाई दी यहाँ मोर वगैरह ठीक है जमीन रखा भी पड़ता है पता नहीं कितने नीचे का मारते बाटे सो जाता है मोरा है अरे पुतनी के वीडियो बना होता है ना करिए आवाज ये रहा ऊपर का नजारा देखिए हमारे भैया जो कि इसे कोई भी जानकारी पूछना गांव में क्या चल रहा है तुरंत बता देंगे तुमको यार यहाँ तुम्हारी सखी कहाँ गई तुम्हारी सखी कहाँ गई परी बाय बाय अम्मा के भाभी के मेरे अम्मा भाभी के कैमरा देख रहे कैसी बा कैमरा बहुत बेकार है जिन देखा बार जिन लस बेहद देखा था सेम टू सेम योगी की नहीं बात है जैसे योगी एकदम तेलान तेलान चेहरा रखा था वैसे हमारे मुझे कैमरा एकदम जिंदा राबू बहुत ज्यादा तेल लगा के बैठी रहा तू अंधेरे है लगाड़ी भी आत बा तेरा तक गिफ्ट कॉलेज आ दिया हां पसंद है ये देन देन है पहले तू ही दे दे तेरा तक गिफ्ट देखिए ये पूजा है पूजा इधर दिखाओ पूजा ये देखिए गाइस ये पूजे चक्कर में कितनी मूवी बन गई है इधर पूजा के यही कब क्या तारा जाने मूवी बनी गई है पुष्पा पुष्पा है
वो पूजा मेरी है, वो पूजा मेरी है, कर रहा है पूजा। सोनी भाभी सुना था नहीं, कार्टूनी सब कुछ सुना था ना। और का सोनी भाभी बादामी मुस्की मारा थे, बादामी मुस्की का हो तो ये जे देखे घायल हो जाए। वही गए का घायल हमारे पत्थर दिलाए तोरे पास दिले नहीं, तोर दिल खोखला पड़ा था। प्रशांत एक आदमी बादामी मुस्की मारते हैं, बादामी मुस्की का है कहा था। प्रशांत कहता जे देखे तो घायल हो जाए। हम कहा तू घायल भेल कहता हमारा पत्थर दिला। कहते भाभी का छोट बहन और हो गया है। भाभी कठिन कर दिया मम्मा। अरे कहा मैं सोनी चली गई इनका। सोनी भाभी यार बिया हुआ करे रहा दे तो कहा यही रहा तोरे कहे से यही रहा, यही मस्ती करे हो। चंद्र से बिया करवा दे, मस्ती सारे बजे चंद्र के साथ आनंद के साथ। आनंदे भैया पूछा खूब काहे प्रिंस ऑफ मौसी कसालू बने रही, हमका पूछे सुनाए तो कहा का तो कौन का पतिदेव है का तो का पूछे बिना तो खाना है जब लाई करिए चढ़ी ला मैं कर जाती वापस कही। पर इधर देखो यहाँ दुकान तो काली मैग नहीं क्या नाक बात बाटे 12 मासी। हम ये सर दोबा ये एक आके जे का सकी बोले तो ये मत दे। ठीक है दुकाने गए हैं ना उधर आ जाए चल धोखा बंद करे। एक का बहुत तेल दे तो ना ये सब धोया इनके लिए दुकान के गया वो ले कच्चा में जंबा वो कोई ना दे करवाना। पानी दे सरफ लेके के पूरा साफ कर दिया। प्रेशर से मार के सरफ करके प्रेशर से दे आए मत तेल दे तो तब मुझे दिखा दो मोनालिसा का डुप्लीकेट दिखा दिया तू। दीदी देखा ये ओरिजिनल मोनालिसा लगा था कि ना। दीदी से मोट हाथी दिखाती है जूम करे पे। युवा हाथी बच्चों कितना बड़ा बड़ा दिखाती जूम का इतना जूम कर बड़ा ना देखे हैं। वही सही है दीदी कैमरा होने बोलिए के बड़े करी करी दिखा था बैक कैमरा वैसे। बड़ा फोटो जाता पापा इन्हें साथ चला गया तो ठीक है। हां स्टैंड ऊपर कहीं चले काट निकाल दे। एक ना जब समूह में जा सब एक दूसरे का हाथ पकड़े रहा। बैग बैग सब आगे पीछे टांगना हाथ सब थोड़ा दिन कुछ भी हो जाए। अरे पकड़े रह जाए पकड़े रहे लेकिन तब पता बीच में घुस जाए तो छूट जाए। अरे इतना भीड़ हाथ धक्का मुक्की ये जवन सिलेंडर भाई दोस्त वर है ना, हम तो जब पीछे हुए जाए ना तो सुतोर पकड़ खींच लेते। एक जगह हाँ ये अब कह रही रील के तू कह रहा तू लोग कमी आ गए ना। हां हां अब भाई ये सही अचानक से बात है। अब साला तो कहीं चला हो दे खाना मिलेगा खाना ना मिले ऐसा जरूर चला ना सला रहे ये सही खड़ी रही रहे ये सब खड़ी रही ऐसा ही चना ना ली और इनु राजू ले ले ऐसा ही आगे चल पारी दुनिया से कैसे लल्लू दुआर इतनी दूर चली गई तो कहा था ये वो दुल्हन ये साड़ी दिखाता नहीं उन्हें ये हो जाती है और जो ले है यहाँ तो कहा था ना चाची ना हमका हे भाई दौड़ के बुलाओ ना गए हेराज यही कहाँ मिली अयन जो कम हमारे लगे हम आई बेटी के वो नहीं राय वाले नहीं हो पहुंची दे ना ये कुछ लोग कमर दो ने देखा मारे यार देखा कल ये खाए थे पानी मार रहे हैं नमक ना डाल ला पकड़ा खाई ले खाइए खाई दूँ दो का हमें ना खाई जैसे दिखावा यहाँ ही ये है। दे रहे हो परी हम वो गए हैं ना बुलाए कहाँ भागी जाती है गए ऐसे फाइव का काटा है कहां भाग जाता है तो वह वाडे सब पीछे हे लगा लगा तो मोटू बुलबुल लगा चलो आ जा तू बेटी कहां से तू आ खाए बड़ी मजा आऊं रही मनोरमा ए
मनोरमा के है उन्हें बहन बेटी है, बहन बहन। अब शादी नहीं हुई। लेकिन गंगा जी ना नहाई जाए फिर आओ तो एकदम फुफारा है ना, हाँ, एकदम आराम से आओ। देखो ना वीडियो कितनी हमारे यहाँ से जमी है। बहुत लड़की आई है अच्छे लखनऊ पुलिस में लखनऊ में बहुत आई है लड़की थाने से हमारे थाने से कम 25-30 लोग आए हैं 2-3 दरोगा हैं महिला हैं पुरुष हैं सब आए हैं वो देख तू नका ने पुलिस को लगा है लेकिन बदल गई पुलिस जवान आर्मी लगान पूरा पहले सिंह में 50,000 कपड़वा दे